on methods of preparations of nitroalkanes. First one, from alkyl halide. When alkyl halide, that is alkyl bromide, react with silver nitride, we get nitroalkane and along with that silver bromide. Now I just started with it. Okay, method of preparation. First one, from alkyl halide, write down this reaction. So they'd all remember, otherwise all will forget definitely, and nobody will later on copy these reactions. Okay, so first one, when alkyl bromide react with silver nitride, gives you nitroalkane and silver bromide. Second one, same reaction we can take with sodium nitride also. Here they have said that alkyl chlorides react too slowly. So generally we use bromides here. And if you use the catalyst, dimethyl sulfoxide, in bracket you write on DMS, and dimethyl form amide, bracket may write on DMF. Exam mein generally they give the abbreviation only DMS or DMF, and they ask you what is this. So you have to know dimethyl sulfoxide, dimethyl form amide. Everybody copied the first one? So wait. Dimethyl sulfoxide DMS, and dimethyl formamide DMF. Okay, come on, I'll change the slide. Second method of preparation is from primary amines. Primary amine containing tertiary carbon, you can say tert butyl amine. Okay, but NH2, that is why it is primary amine. On oxidation with KMnO4, give tertiary nitroalkanes. If I use tert butyl amine and oxidize this, what will be the name of the product I'll get? If I use tert butyl amine and I oxidize it, what will be the name of the product I'll get?
if I oxidize third butyl amine, okay, what will be the name of the product obtained? No, nitroalkane. What nitroalkane I'll get? I want the name of the product. Third butyl amine on oxidation will give you tertiary nitroalkane. How it will be primary? So what will be the name of that tertiary nitroalkane? What is the name? Name, I want name. It is not nitrobutane, Rishabh. Aisha, somewhat correct. 2-nitro-2-methyl. Acha, you have written like that. 2-nitro-2-methyl-propane. Very good. Aisha is correct, okay? 2-nitro-2-methyl-propane. Write down so you will understand. Third butyl amine, likho yahan par. Ye carbon hai, tino taraf methyl. Third butyl amine likho. Yahan pe bhi tino taraf methyl aa jayega. So the longest chain will be of 3 carbon. So 2-nitro-2-methyl-propane. Okay? The name of the product will be 2-nitro-2-methyl-propane. I hope you all understood now. Primary amine having tertiary carbon. When oxidized, we get tertiary nitroalkane. So agar tumne third butyl amine liya, to product ka naam ho jayega 2-nitro-2-methyl-propane. Ye third butyl amine ka naam bhi to waisi aayega na. 2-methyl-propane-2-amine. 2-methyl-propane-2-amine. Okay? Shadab, samjha? Shadab, Rishabh, you all understood? Okay. Okay, next one. Copied this reaction. Okay, third method of preparation from nitroalkene. From nitroalkene, third method of preparation. Abhi ye specific wala example hi puchte hain yahan par. Okay, chalo iska naam batao. What is name of this reactant? Name of the reactant, bolo. One nitro, two methyl propene. Yeah. One nitro, two methyl propene. Okay. Yeah. One nitro, aage likhoge to bhi chalega. One nitro, two methyl propene. Isko hydrolyze karna hai. Okay. अब यहां पे से दोनों हाइड्रोजन यहां आ जाएंगे कार्बन पे और ये ऑक्सीजन खाली यहां मिल लगेगा. सो वी विल गेट अ प्रोडक्ट लाइक दिस. व्हाट इज दिस? नाइट्रोमीथेन. एंड व्हाट इज दिस कंपाउंड? व्हाट इज दिस कंपाउंड? कम ऑन, नेम दिस. यहां से दोनों हाइड्रोजन ये सीएच पे लगेंगे और ये ऑक्सीजन या डबल बॉन्ड ओ पे लग जाएगा. हाँ, yeah, it is acetone. Correct. Ohm. Propanone, Shifa, correct. Acetone, propanone, dimethyl ketone. Teen naam, huh? Acetone, propanone, dimethyl ketone. Correct, Aisha. Correct, Shadab. Okay, come on, copy down this. When 2-methyl-1-nitropropane or 1-nitro-2-methyl-propane. Alphabetically jaoge to M pehle aega, so methyl is allowed. 2-methyl-1-nitropropane, because they have almost same priority, though both of them have no priority actually. So isliye alphabetically jaate hai. 2-methyl-1-nitropropene on hydrolysis gives nitromethane and acetone. So jahan pe bhi double bond hoga wahan se tootega aur aage wala part ये नाइट्रो अल्केन में कन्वर्ट होगा और पीछे वाला एल्डिहाइड या कीटोन व्हाटएवर
विल गेट, और जनरली ये स्पेसिफिक एग्जांपल ही आता है. ओके I'll change the slide. From oxime, aldoxime और ketoxime. याद है ना मैंने समझाया था aldehyde और ketone को hydroxyl amine से react करो तो water molecule lose होके ये compound बनते हैं. They are called aldoxime और ketoxime. Okay. चलो जल्दी जल्दी कॉपी करो, कॉपी फास्ट. ओके चलो नेक्स्ट. मैंने बोला था कि aldehyde और कीटोन को हाइड्रोक्सिल अमाइन से रिएक्ट करो तो aldoxime और ketoxime मिलता है. दे आर कॉल्ड ऑक्साइम्स. अभी aldoxime को ये नेसेंट ऑक्सीजन यहाँ पे ना कैटलिस्ट लेना है ट्राई फ्लूरो पर ऑक्सी एसिटिक एसिड. ये ऑक्सीजन यहाँ पे लग जाएगा नाइट्रोजन के ऊपर बस खाली यहाँ पर. ओके सो विल गेट अ कंपाउंड लाइक दिस. ये डबल बॉन्ड ऐसे ही रहेगा ओनली ये नाइट्रोजन के ऊपर ये ऑक्सीजन लग जाएगा. नाउ दिस विल अंडरगो टॉटोमरिज्म. टॉटोमरिज्म मींस देयर इज शिफ्ट ऑफ डबल बॉन्ड एंड शिफ्ट ऑफ हाइड्रोजन. डबल बॉन्ड यहाँ आ जाएगा और हाइड्रोजन यहाँ आ जाएगा तो विल गेट नाइट्रो इथेन. ओके दिस कॉल्ड टॉटोमरिज्म. टॉटोमर इज अ टाइप ऑफ आइसोमर. ओके सो इट इज एन आइसोमर. There is shift of double bond and shift of hydrogen. Now, can anybody give me the structure of this trifluoroperoxyacetic acid? ट्राइफ्लूरोपरोक्सीएसिटिक एसिड क्या होगा स्ट्रक्चर बता सकते हो? ये एसिटिक एसिड में सिर्फ दो होते हैं तो सी डबल बॉन्ड हो ओ ओ एच और ट्राइफ्लूरो. ओके सो ट्राइफ्लूरो परोक्सी एसिटिक एसिड.
ये ट्राइफ्लूरो परऑक्सी एसिटिक एसिड ये है, तीन बार ओ आएगा। एसिटिक एसिड में CH3COOH होता है और एक ओ लग जाएगा, परऑक्सी एसिटिक एसिड है ना, ट्राइफ्लूरो परऑक्सी एसिटिक एसिड। सो दैट विल प्रोड्यूस नेसेंट ऑक्सीजन एंड अल्डोक्साइन विल गेट रिड्यूस विल गेट ऑक्सीडाइज एंड वी गेट नाइट्रो इथेन। नेक्स्ट वाला करते हैं, चलो ये वाला करो, एसिड अल्डोक्साइन को ऑक्सीडाइज करो ट्राइफ्लूरो परोक्सी एसिटिक एसिड लेके। पहले ये नेसेंट ऑक्सीजन ऐड होगा और प्रोडक्ट बनेगा, प्रोडक्ट का नाम बताओ। And what will be the name of the product we get? नाइट्रोप्रोपेन थोड़ा इनकरेक्ट है जेन, हाँ टू नाइट्रोप्रोपेन इज करेक्ट। ओके तो यहाँ पे टू नाइट्रोप्रोपेन या टू नाइट्रोप्रोपेन करेक्ट। यहाँ पे पहले डब ऑक्सीजन लग जाएगा, अभी देयर इज अ शिफ्ट ऑफ हाइड्रोजन शिफ्ट ऑफ डबल बॉन्ड, सो टॉटोमरिज्म वी गेट टू नाइट्रोप्रोपेन। अभी अल्डोक्साइम गिव्स प्राइमरी नाइट्रो अल्केन, व्हाट अबाउट किटोक्साइम? अल्डोक्साइम प्राइमरी नाइट्रो अल्केन देते हैं और किटोक्साइम क्या देंगे, प्राइमरी के सेकेंडरी। Aldoxime give primary nitroalkane. What about ketoxime? What they give? Primary? No. They give secondary nitroalkane. This is secondary nitroalkane. This is ketoxime. And this is secondary nitroalkane. Aldoxime give primary nitroalkane. Ketoxime give secondary nitroalkane. Jab amines ki baat aati hai, तब प्राइमरी अल्डोक्साइम और किटोक्साइम दोनों ही प्राइमरी अमाइन देते हैं, NH2 ही आते हैं दोनों में रिडक्शन पे, पर जब ऑक्सीडेशन की बारी आएगी तो अल्डोक्साइम प्राइमरी नाइट्रो अल्केन देते हैं और किटोक्साइम सेकेंडरी नाइट्रो अल्केन देते हैं। ओके अमाइन्स में दोनों सेम, दोनों प्राइमरी, पर नाइट्रो अल्केन में एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। समझा ना आयशा? समझा? एवरीबडी कॉपीड? आई विल चेंज द स्लाइड।
ओके फिफ्थ मेथड है फ्रॉम सॉल्ट ऑफ अल्फा हेलोजिनो कार्बोक्सिलिक एसिड. अभी ये भी स्पेसिफिक है, अल्फा कार्बन पे हेलोजन होना चाहिए और सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड है. इसको पहले हम सोडियम नाइट्राइड से रिएक्ट करेंगे तो सोडियम क्लोराइड निकल जाएगा और NO2 ग्रुप वहां लग जाएगा. ओके अभी ये जो कंपाउंड मिला ना अभी इसका नाम है सोडियम अल्फा क्लोरो एसिटेट. यहाँ पे हो जाएगा सोडियम अल्फा नाइट्रो एसिटेट. ओके सोडियम अल्फा नाइट्रो एसिटेट को हम हाइड्रोलाइज करेंगे तो ये नाइट्रो मीथेन बनेगा और ये सोडियम बाइकार्बोनेट बनेगा NaHCO3. मतलब यहाँ पे सिर्फ H लगेगा और यहाँ पे OH लगेगा तो विल गेट नाइट्रो मीथेन एंड सोडियम बाइकार्बोनेट. Okay, everybody copied. Now, last method of preparation from alkanes. Okay, देखो alpha carbon पे chlorine है, ये sodium acetate है तो ये हो जाएगा alpha chloro sodium acetate. Okay? अब यहाँ पे सोडियम क्लोरीन निकल जाएगा और NO2 ग्रुप वहां पे लग जाएगा तो ये हो जाएगा अल्फा नाइट्रो सोडियम एसिटेट. पहले अल्फा क्लोरो सोडियम एसिटेट था, अभी अल्फा नाइट्रो सोडियम एसिटेट है. जब वाटर ऐड करोगे तो यहाँ से एक हाइड्रोजन खाली यहाँ लगेगा तो ये नाइट्रो मीथेन बन जाएगा और OH ये पूरे पार्ट के साथ जाएगा तो ये सोडियम बाइकार्बोनेट बनेगा. ओके आई होप यू ऑल गॉट इट. ओके कम ऑन नेक्स्ट वन. लास्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन फ्रॉम नाइट्रेशन ऑफ अल्केन्स. नाउ इन दिस वेपर फेज. ओके नाउ व्हेन यू रिएक्ट वेपर्स ऑफ मीथेन इथेन एंड नाइट्रिक एसिड ये वाटर गेट्स एलिमिनेटेड एंड वी गेट नाइट्रो इथेन. व्हेन यू रिएक्ट दिस वी हैव डन इन 11th स्टैंडर्ड ऑल्सो. When you react propane with nitric acid, your nitration
along with nitration also, because of high temperature, there is cracking. So we get various products, like we get nitromethane, we get nitroethane, we get one nitropropane, we also get two nitropropane. So we get all this product during nitration of higher alkane. अगर इथेन करोगे तो एक ही प्रोडक्ट मिलेगा, पर प्रोपेन का करोगे तो इतने सारे प्रोडक्ट मिलेंगे. पायरोलिसिस, हाँ, पायरोलिसिस का मतलब होता है ब्रेकिंग, क्रैकिंग होता है, कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटना. ओके, डिहाइड्रोजनेशन मतलब कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड टूटना, और क्रैकिंग या तो पायरोलिसिस का मतलब होता है कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटना. तो यहाँ पे हायर टेम्परेचर पे कार्बन कार्बन बॉन्ड भी टूटता है, और हम लोग को ज्यादातर अल्किन्स और लोअर हाइड्रोकार्बन मिलते हैं, अल्केन्स मिलते हैं, ऐसा अल्किन्स में भी बनते हैं, कन्वर्ट होता है. पर यहाँ पे साथ में नाइट्रिक एसिड होने की वजह से विल गेट नाइट्रोमीथेन, नाइट्रोइथेन, वन नाइट्रोप्रोपेन, टू नाइट्रोप्रोपेन, ऐसे वेरियस मिक्सचर्स ऑफ नाइट्रो अल्केन्स मिलते हैं. एंड सेम रिएक्शन वी डिड इन 11th स्टैंडर्ड ऑल्सो. यहां पे ना कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट जाएगा, तो एक NO2 यहां लगेगा, एक NO2 यहां लगेगा, ऐसे. और अगर ये खाली नाइट्रोमीथेन दे रहा है तो दूसरा वाटर में या तो कार्बन डाइऑक्साइड में ऐसे कन्वर्ट हो जाता है, साथ में एलिमिनेशन होता है यहाँ पर. ओके, सो वी गेट नाइट्रोमीथेन, नाइट्रोइथेन, वन नाइट्रोप्रोपेन, ऐसे वेरियस प्रोडक्ट मिलते हैं. सो देर आर साइड प्रोडक्ट्स, कार्बन ऑक्साइड, वाटर, साइड प्रोडक्ट्स में बनेगा यहाँ पर, है ना. और ये चीज याद रखनी है, मीथेन डू नॉट अंडरगो नाइट्रेशन. मीथेन नाइट्रिक एसिड से नहीं रिएक्ट करेगा, तो ये याद रखना है. एमसीक्यू में ये बहुत इंपॉर्टेंट है. जो जो एक्सेप्शन है वो हमेशा याद रखो. Generally, they are asked in MCQs. So, methane do not undergo nitration. Okay, copied up till here.
बच्चों यहाँ पे ना बैलेंस नहीं किया हुआ है, यहाँ पे एक्चुअली है ना बाय प्रोडक्ट भी आएंगे, वाटर वगैरह भी बनेगा, तो बैलेंस नहीं किया हुआ है यहाँ पे। ये क्रैकडाउन होगा तो एक इथाइल ग्रुप नाइट्रोजन से रिएक्ट करता है, साथ में ये वाटर और कार्बन ऑक्साइड बन जाएगा। जब ये नाइट्रो ग्रुप से लगेगा तो ये कार्बन ऑक्साइड वाटर बन जाएगा। सो इट इज नॉट बैलेंस बट इट इज जस्ट गिवेन दैट देर विल बी वेरियस प्रोडक्ट ऑब्टेन। ओके शुड बी राइट ऑन नो योर दैट इज फॉर योर रेफरेंस दैट योर पायरोलिसिस आल्सो टेक प्लेस। दे कैन आस्क यू रीजन दैट व्हाई वेरियस प्रोडक्ट्स आर ऑब्टेन्ड। तो यू हैव टू से हाइड्रोकार्बन्स एट हाई टेंपरेचर अंडरगो पायरोलिसिस आल्सो। सो बिकॉज़ देयर इज ब्रेकिंग ऑफ कार्बन कार्बन बॉन्ड वी गेट मिथाइल एंड इथाइल ग्रुप्स आल्सो। ओके एंड दिस इज नॉट अ बैलेंस्ड रिएक्शन। सो यू हैव टू जस्ट इन एग्जाम दे आस्क propane undergo nitration then we have to write down all this product bus. This is how the reaction has to be written. Okay, it is not a balanced reaction. Yeah, there are three possibilities. So various product we get, so therefore it is not a balance, because otherwise you will have to take number of nitric acid different, number of propane also different, so all that we have to do. So your balancing is not mentioned, and just when they ask what happens when propane undergo nitration, so this is what the reaction you have to write and show. Okay, or sometimes they ask you write short note on nitration of alkane, then this is how you have to explain. Bus that ethane undergo nitration to give you nitroethane, but if you carry out nitration of higher alkanes, then we get mixture of nitroalkanes, and just write down this example that way. Okay, I hope it is clear now with everybody. One more short note is there, next slide, that is the last part. I change the slide now. Okay, now in liquid phase, if you carry out nitration in liquid phase, we get पॉलीनाइट्रो कंपाउंड्स। मतलब इथेन का लिक्विड फेज में नाइट्रेशन करोगे ना तो 1.2 डाइनाइट्रो इथेन, 1.1.2 ट्राइनाइट्रो इथेन, ऐसे मतलब उसी में बहुत सारे नाइट्रो ग्रुप एक ही हाइड्रोकार्बन पे लग जाएंगे। सो हाइड्रोकार्बन इज हीटेड विद नाइट्रिक एसिड अंडर प्रेशर, नाइट्रेशन अंडर दिस कंडीशन इज ऑलवेज स्लो एंड लार्ज नंबर ऑफ पॉलीनाइट्रो कंपाउंड्स आर प्रोड्यूस। तो खाली ये स्टेटमेंट लिख के रखो, MCQs में आ सकता है कि when you carry out nitration of hydrocarbon in liquid phase, we get polynitroalkanes, 1.2 dinitroethane, 1.1.2.2 tetranitroethane, ऐसा मतलब एक ही कंपाउंड पे ज्यादा नाइट्रो ग्रुप लग जाएंगे तो ऐसा कंपाउंड मिलेगा। Okay, copy down this fast.